सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है देव और आप देख रहे हो मैक्स राइडर। तो भाई आपका स्वागत है मेरे एक और नई वीडियो में। तो भाई आज एक बार ड्यूक को लेके चलते हैं, ड्यूक को दिखा के लगते हैं। तो भाई आज एक बार ड्यूक को दिखा के लगते हैं यार। यार ड्यूक के इंजन में आवाज़ आ रही है, पता नहीं क्यों आ रही है। तो एक बार जाके दिखा के पता लगेगा यार। मतलब कि ऐसी आ रही है जैसे टैप पिट आवाज़ कर रहे हो, ऐसी कुछ आवाज़ आ रही है। और भाई अपनी R15 भी ठीक करवानी है, पर यार वो अगले ब्लॉग में लेकर चलेंगे क्योंकि आज तो ड्यूक का ही हो पाएगा। वैसे ही शाम होगी, 6 बज रहे हैं। तो एक बार ड्यूक को एक बार दिखा के तो ले ही आता हूँ क्या दिक्कत है। R15 भी भाई पीछे खड़ी है, 20-25 दिन से आ रही है इसमें, पता नहीं खड़ी है। और एक ये राइडर, आ जाओ, चल चल राइडर। ये पता नहीं कहाँ भाई बाहर घूम रहा था यार। भाई यार ऐसे ही खड़ी है यार, चलाने का टाइम ही नहीं। देखो यहाँ पे तो पता नहीं किसने कपड़ा वपड़ा मार दिया, साफ सी होगी। नहीं तो भाई हालत देखो तुम बाइक की, बड़ी बुरी हालत हो रखी है। तो चलो इसे बाद में दिखाएंगे, इस पे बहुत काम करवाना है इसका। ये रैप वैप चेंज करवाऊंगा भाई अब। तो चलो ड्यूक दिखाता हूँ भाई इसमें कैसी आवाज़ आ रही है। तो भाई ये रही अपनी ड्यूक, चाबी लगाता हूँ इसमें। पता नहीं यार, विली आपने मेरी रील देखी हो जो भाई इंस्टाग्राम पे है, तो भाई मैं इसे आगे से उठा रहा था, तब से भाई इसमें आवाज़ आ रही है यार। मुझे कोल्ड स्टार्ट करता हूँ इसे, अब सुनना भाई। देखो कितनी गंदी आवाज़ आ रही है। तो भाई सुनिए आपको आवाज़, खड़ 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 खड़। तो वैसे दिखा के लाते हैं। चलो तो निकालते हैं बाइक को बाहर। तो भाई हम अपनी ड्यूक को लेके जाने लग रहे हैं भाई मैकेनिक के पास। यार हेलमेट में पहने नहीं आएगा क्योंकि जल्दी जल्दी में आएगा, फिर रात हो जाएगी। तो भाई फिर वो मैकेनिक अपनी दुकान बंद करके चला जाएगा यार। तो अभी दिखा देता हूँ क्या कमी है, फिर जो भी कमी होगी इसे या तो मैं शोरूम पे ले जाऊँगा, इसमें पार्ट वार्ट ला के फिट करवा दूँगा। तो बस आगे दुकान एरिया इधर ही और वहाँ पे। तो चलो ठीक है, देखते हैं क्या दिक्कत है। तो भाई आगे शॉप पे भाई दिखा ली बाइक। जो भाई है मिस्त्री, वो कह रहा है कि इसका ये ख़राब हो गया भाई चेन टेंशनर, जो टाइमिंग चेन को पुश करके रखता है ना भाई। देखो ये तो ये ख़राब हो गया। तो भाई अब इसे लेने जा रखा है चेन टेंशनर को। तो भाई KTM का जेनवन ही रहेंगे, वो लगाएंगे। तो टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही है भाई। तो ये पार्ट चेंज हो गए, ये ख़राब हो गया, मतलब कि अभी इसे पुश करके नहीं रख रहा। तो भाई ये डलती अपनी बाइक बिल्कुल फिट हो जाएगी। पर मैं अभी सोच रहा हूँ हमारी बाइक देखो चली कुछ नहीं है, किलोमीटर देखना भाई 5711। तो मैं देखो बाइक चली भी कुछ नहीं, 5711 चल रखी। तो मैं ये सोच रहा हूँ इतनी जल्दी इंजन में से आवाज़ तो आने का कोई मतलब नहीं। तो यूट्यूब पे भी कई वीडियो देखी थी, ये भी कहते हैं कि चेन टेंशनर ही ख़राब हो जाए भाई इसका। तो कोई नहीं, अभी से भाई फिट करवाते हैं, फिर चलते हैं भाई। तो भाई जो हमारी बाइक थी देखो यहाँ पे है ना, नहीं देखो जो थ्रोटल बॉडी है इसमें बोल्ट हटेगा भाई। तो अभी थ्रोटल बॉडी खुलेगी, आपने देखा हो थ्रोटल बॉडी खोलने के लिए भाई सब टंकी वंकी सब उतारनी पड़ेगी। तो अब तो रात होगी भाई, कल मिलेगी भाई। रात को ये बाइक यहीं छोड़ रहे और हम चलते हैं। ये एक छोटा सा बोल्ट है देखो भाई, इसमें दिक्कत कर दी। नहीं तो 2 सेकंड का काम था, बाहर तो बाहर ही हो जाता। 2 बोल्ट खोलते भीतर गिर जाएगा। दिल्ली अड्डा शिव कम्युनिकेशन, हाँ भाई शिव मोबाइल भाई सबसे बड़ा फ्रॉडी। भी बंद कर दे, दिखा दे तो इसका नहीं है भाई। इस फ्रॉडी के द्वारा कोई फोन लेके लो है बहुत बड़ा, हद से ज्यादा। कोई ना हो भाई इस फ्रॉडी के द्वारा। तो भाई गाइस ये बताओ रिंग लाइट लेनी चाहिए मुझे, नहीं लेनी चाहिए? कोई नहीं, फ्रॉडी के द्वारा तो एक तो खाई लेंगे, साढ़े में इतना फ्रॉड के रखे हमारे गैल। ये रही भाई रिंग लाइट, 2 छोटी है। हाँ
एक और। ओए। ये अगला दिन अब अपनी ड्यूक लेने चलती है भाई। ये अरसलान है भाई है। चलो पीछे हो या किसकी मार रहा है बाइक? दुकान में खड़ी थी। तो भाई अपनी ड्यूक की आवाज़ तो बिल्कुल सेट हो गई है भाई, एक नंबर। अब कोई इसमें आवाज़ नहीं है। चेन टेंसर की दिक्कत थी। अब जो भाई अपना अरसलान भाई है वो लेके जा रखा है भाई ड्यूक को। तो अब भाई बाइक लेके आने लग रहा है। बुलेट वाले देख लो, ये भाई चला के देख रहा बाइक को। बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल सेट होगी भाई। अरे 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 कुकर चला रहा है रोड के बीच में। भाई मत चलता यार बाइक को, उंगली में न चले। तो भाई कैसी हो रही होगी क्या बाइक? बिल्कुल फिट, बिल्कुल फिट भाई, साइलेंट हो रही है। होगी साइलेंट। तो भाई टेंशनर की दिक्कत थी, स्टार्ट कर एक बार, न्यूट्रल कर दे भाई। क्या टाइम आ गया भाई, हम तो अब अपनी लूना लेकर चलते हैं भाई। भाई कब्जा कर दिया था भाई मेरी बाइक पे। हम तो अपना जब डिलक्स लेकर चले, और अपनी बाइक पकड़ा कर चला गया और लेकर भाग गया भाई ड्यूक। और भाई दीप का पकड़ते हैं। भाई पकड़ लिया मेरा भाई चोर मेरा। अरे भाई बाइक तो दे दे मेरी भाई है। ओ उठाइए ना। अपनी बाइक होगी यार बिल्कुल फिट। यार मैं तो टेंशन होगी जब इंजन में आवाज आई थी। मैं यार 5000 किलोमीटर चली, इंजन में कैसी आवाज आ गई। तो भाई टेंशनर ही अपना खराब था। टेंशनर गिरती बाइक बिल्कुल साइलेंट हो गई, बिल्कुल फिट जैसी कंपनी से आई थी। और भाई क्या दम लगा रही बाइक यार, बेहतरीन। पता नहीं यार क्या करा उस भाई ने, पता नहीं पिकअप तो इंक्रीज हुआ क्या करा, इसमें पावर से बढ़ रही भाई। हर्ष कितना फर्क लग रहा है पिकअप का? नहीं पिकअप कितना बढ़ रहा पहले तो भाई, डबल बढ़ रहा है। डबल तो बढ़ नहीं रहा, ऐसा बढ़ रहा होगा भाई मतलब कि 20 से 25% यार। मतलब फर्क पता लग रहा, पता नहीं क्या करा यार उसने। अरे भाई कहाँ जा रहा? अरे बता तो दे। अरे भाई चिमागा तो भाई पता नहीं क्या करा यार, पावर बहुत बढ़ रही। देखो पूरी साइलेंट हो रही है अब तो दूसरा गियर का न्यूट्रल ही थी। देखो भाई इसमें 3 सरफ तक इंजन में आवाज हो रही है भाई, ये नॉर्मल आवाज है। बिल्कुल साइलेंट है। तो भाई किसी भी भाई की 390 में अगर आवाज़ आ रही है तो कोई डरने की बात नहीं है भाई। टेंशनर फेल हो जाता है 390 का, अपना चेन टेंशनर लाओ और भाई फिट करवा लो, बिल्कुल फिट हो जाएगी, कोई डरने की बात नहीं है। और भाई ये 390 की बहुत नॉर्मल प्रॉब्लम है, सब भाइयों को आती रहती है। इसमें क्या क्या टिक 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 वाली साउंड है, जैसे कुछ भाई बोल्ट ढीला हो रहा हो, कुछ ऐसी आवाज़ आती है। तो भाई कोई डरने की बात नहीं है, अपना चेन टेंशनर लाओ वो फिट करवाओ और भाई अपना 201 रुपये का आ जाएगा ये जो टेंशनर है, और आपकी बाइक बिल्कुल फिट हो जाती है भाई। तो भाई मेरी मतलब बिल्कुल आवाज़ बंद होगी। मैंने भी भाई यूट्यूब पे देखा था, मगर क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो भाई उनने भी सामने यही बताया था, यही निकली। और इससे जाके जब आपकी बाइक भाई चल जाएगी 20-25 हज़ार, तो भाई आपके थोड़े से जो इसके ये टैप हिट होते हैं, सिम में आवाज़ आ जाती है, तो भाई वे चेंज होते हैं। और भाई ड्यूक 390 में ऐसी कोई और प्रॉब्लम आती नहीं खासकर, तो यही कुछ दिक्कत होती है। तो ठीक है भाई, ये था अपना भी टेंशनर ख़राब था, आपको ये पार्ट डलवाना है एक बार, ये चेक करवा लेना अपना। ये होता है चेन टेंशनर, ये वाला भाई गर्म हो रखी है भाई, इसलिए मैं हाथ नहीं लगा रहा।
ये गिरवा लेना और आपकी बाइक बिल्कुल फिट हो जाएगी भाई। भाई चलो चलो अब चलते हैं अपनी ड्यूक को धुलवाने। भाई गंदी हो रखी है देखो, तो अच्छे से वॉशिंग करवा के लाएंगे भाई। तो चलो दक्ष भाई के घर आ गए। मैंने सोचा पहले यार बाजार में से ग्लासेस ले लूँ। मैंने अपने जो ग्लासेस है भाई ये बनने दे रखे थे, तो आज मिलने थे, तो पहले दक्ष को ले लूँ। आज लड़का पुलिस काम में है भाई। चले कवर कौन सा ले लिया? तो भाई ले लिया हमने ग्लासेस। बताना भाई कैसे लग रहे हैं? ट्रांसपेरेंट एस्थेटिक का मेरे अंदर भाई काटना है। धुलवाने चलते हैं 390 को, गंदी हो रही है भाई। तो भाई मार्केट में आ गया यार, यहाँ पे तो बहुत ट्रैफिक हो रहा है यार। हमें गांधी रोड पे जाना है भाई घर वाले के। पकड़ दे बंद, दोनों हाथ तो पकड़ ले। हाँ नहीं भाई डग तो बंद है यार, आज वॉशिंग तो हो नहीं पाई अपनी ड्यूक की। फिर हमने सोचा यार थोड़ी सी मैं दाढ़ी वाड़ी सेट करवा लूँ, तो भाई करवा ली। और भाई कल देखते हैं, फिर कल बनाएंगे रील ड्यूक को वॉश करवा के भाई। अरे अच्छा मैं कुछ कहना चाह रहा। क्या कहना सर? तो भाई मैंने सोचा भाई की भी दाढ़ी सेट करवा दो, पर भाई सेट दाढ़ी सेट होने के लिए भाई दाढ़ी होनी भी तो चाहिए। हाँ भाई भाई अपनी ड्यूक की क्या हालत हो रखी है भाई, कितनी ज़्यादा गंदी हो रही है भाई। तो एक तो ऐसा वॉश करवाना है भाई। और अभी जैसे मैंने घर से निकाल लिया तो देखा, ये देखो टायर भाई बिल्कुल फ्लैट, ये देखो खाली है भाई बिल्कुल। तो भाई अभी से आराम आराम से लेकर चलेंगे। सब में पहला काम तो पंचर है, पंचर लगवाना है इसमें, और फिर देखेंगे भाई आगे ही कार भाई। तो चलो चलते हैं। ये तो है मैं जैसे तैसे करके से पंचर की दुकान में, अब लगवाते हैं। तो भाई अब हम पेट्रोल पंप से निकल चुके हैं, पंचर हमने लगवा लिया था। अब चलते हैं अपने ड्यूक को वॉश करवाने। तो चलो भाई चलते हैं। तो एंगल देख कर रही है यार। चलो भाई लेट्स गो। और करेंगे
भाई अपना परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करो यार। बताइए भाई इसका फॉर्म बहुत भी है भाई। करेंगे भाई करेंगे, अगली बार जो होगा बिल्कुल इम्प्रूव रहेगा। ठीक है भाई यार, टाटी से करो यार, रील वील बन जाए हमारी यार। ठीक है, अगली बार रील के लिए अलग गिरेंगे भाई। क्या कह रहा हो? अगली बार अलग गिरेंगे तेरे रील के लिए, बेबी जॉनसन लाओगे अगली बार। और भाई एक्सीडेंटल बॉय कहाँ है भाई? सीबी कहाँ है? मैडनल उसमें है मांगी सीधी शोरूम पे ही है। ऐसा क्या करा ना सीबी गैल? ज्यादा है, गंदी हो रही थी थोड़ी बहुत। क्या हो रहा है? हाथ में क्या आ रहा है? इंसान कैसा भाई? ये तो बेड तक गिर गया था। बैठ पे तो ठाटा सपना देख रहा है। तो भाई वो हो गई अपनी ड्यूक, अब लग रही है पुलिस। अच्छा थी तेरी रेस पहले। मार भाई वो बढ़िया है। तो कौन सी बोली है भैया? पता नहीं, मैं भी लम्बा होगा कि किसी दिन नहीं पावा, यही तो चुरा होगा। ला भाई भाई ना भाई भाई बाइक चमका दी बिल्कुल, देखो भाई मजा आ गया यार। भाई किसी भी बाइक को बड़ौत में बाइक धुलवानी हो भाई, और भाई श्री महावीर ऑटो स्पा में आ जाओ भाई। भाई साइन चेक करो, साइन। एरिया अपनी ड्यूक 390, तो भाई टेंशनर खराब था, वो हमने फिक्स करवा लिया था, वॉश करवा ली भाई बाइक। अब लुक चेकआउट करो भाई क्या लग रही है। टायर भाई अलग ही चमकते हैं जब से हमने ब्लैक करवाए हैं। ये रही भाई, देख लो ये बाइक का लुक। तो भाई आवाज़ बिल्कुल फिट हो गई, देखो आपको सुना भी तो भाई। न्यूट्रल हुई नहीं है, न्यूट्रल भाई। होगी, देख लो है, कोई आवाज़ नहीं। भाई इतनी नॉर्मल होती है थोड़ी बहुत तो 390 में, वैसे अब कोई आवाज़ नहीं। तो भाई इतना ही था आज की वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, जो भाई चैनल पे न्यू है भाई सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और भाई एक और व्लॉग आएगा, अभी मैं सीख रहा हूँ थोड़ी सेकंड गियर में, थर्ड गियर में मतलब व्हीली मारना 390 पे। भाई सेकंड गियर तक तो उठा देता हूँ, अभी थर्ड गियर में ज़्यादा नहीं उठ रही मेरे पे बाइक, नॉर्मली उठ रही है, पर थर्ड गियर में भी उठा देंगे भाई। तो भाई अगले कुछ दिनों में अभी प्रैक्टिस चल रही है, तो एक दो दिन रुक के फिर भाई एक व्हीली के ऊपर व्लॉग लाएंगे 390 के ऊपर भाई। तो ठीक है, इतना ही आज की वीडियो में, और ऐसी किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चलो तो चलते हैं भाई, बाय बाय।